नमस्कार दोस्तों आपने ट्रेन में तो सफ़र किया होगा। ट्रेन कई स्टेशनों पर रुकती हुई हमें हमारे गंतव्य स्थान तक पहुंचाती है। लेकिन दोस्तों आज हम दुनिया के ऐसे स्टेशनों की बात करेंगे जहां पर भूत और खतरनाक आत्माओं का साया माना जाता है। तो चलिए दोस्तों ट्रेन का टिकट बुक कर लीजिए। आज हम दुनिया के 3 सबसे खतरनाक और भूतिया रेलवे स्टेशनों का सफ़र करेंगे जहां जाने पर बहादुर से बहादुर आदमी की भी रूह कांप जाती है। बेगुन कोडोर रेलवे स्टेशन, पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल के पुरुलिया जिले में स्थित बेगुन कोडोर रेलवे स्टेशन भूतिया घटनाओं के कारण 42 साल तक बंद रहा था। इस स्टेशन का निर्माण 1960 में हुआ था। स्थानीय लोगों का कहना है कि इस स्टेशन पर अजीब अजीब घटनाएं घटित होती थी। एक दिन स्टेशन मास्टर ने रात के समय पटरियों के बीच एक लड़की के साये को देखा, जिसके कुछ दिनों बाद ही स्टेशन मास्टर और उसके परिवार की मौत हो गई। इस घटना के बाद से ही इस स्टेशन को बंद कर दिया गया और लोगों का कहना है कि वह महिला ट्रेन का पीछा भी करती नजर आती है। पातालपानी रेलवे स्टेशन, मध्य प्रदेश में खंडवा जिले के पास स्थित पातालपानी रेलवे स्टेशन को हॉन्टेड स्टेशन माना जाता है। कहा जाता है कि अंग्रेजों ने इस स्टेशन पर एक वीर स्वतंत्रता सेनानी को मारकर फेंक दिया था। आज भी कोई ट्रेन यहाँ से गुजरती है तो उनकी समाधि के सामने ट्रेन को रोककर सलामी देनी पड़ती है। इसके बाद ही ट्रेन आगे चलती है। अगर यहाँ कोई ट्रेन रुककर सलामी न दे तो वह आगे जाकर दुर्घटनाग्रस्त भी हो जाती है। चित्तूर रेलवे स्टेशन, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश का यह स्टेशन भी भूतिया कहानियों के कारण काफी प्रचलित है। इस स्टेशन पर एक दिन आरपीएफ और टीटी ने मिलकर सीआरपीएफ के जवान को मार दिया था, जिससे उसकी मृत्यु हो गई थी। आज भी उस व्यक्ति का साया न्याय के लिए स्टेशन पर भटक रहा है। शाम 6 बजे के बाद इस स्टेशन से कोई ट्रेन नहीं गुजरती। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तुरंत देख लें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए शुक्रिया।